और हर रोज़ हजरत हकीकत जाने हमारे सामने अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की, की नाफरमानियाँ होती हैं। और हमारे दिल पर जू भी नहीं रेंगते और हमारा दिल जो है ना खौफ से दहलेगा नहीं यार अल्लाह और उसके रसूल की नाफ़रमानियाँ हो रही हैं और ये क़यामत वाले दिन हज़रत ये क़यामत वाले दिन जो भी बंदे ये दाढ़ियाँ कटवाते हैं ना वो तो पकड़े ही जाएंगे लेकिन जो दाढ़ियाँ काटते हैं ना वो भी पकड़े जाएंगे जाएँगे और देखें ना कितना कितना हज़रत जी गुस्साखियाँ हो रही हैं कितना हो रही हैं अब जिसने दाढ़ी रखी है उसको भी नहीं पता वो दाढ़ी बनवाने जाएगा अब दाढ़ी के बाल कितना बारकत है और ये भी मैंने एक वजीफा पढ़ा था मेरे जहन में किताब का नाम नहीं आ रहा कि जिस बंदे ने दाढ़ी रखी हो और दाढ़ी को कभी उसने कैंची ना लगवाई हो आ रही है कैंची नहीं लगी कटी नहीं है तो उसकी दाढ़ी को धोकर जो पानी लिया जाएगा ना वो अगर उस औरत को पिलाया जाए जिसके हाँ औलाद नहीं होती तो रब तला उसको औलाद जैसी नेमत से नवाजेगा इतना बड़ी शान है इस दाढ़ी के तो हर रोज़ हज़रत जी कितना लोग हैं जो दाढ़ियों को कटवा के फेंक आते हैं रूढ़ियों पे रूड़... फिर रही होती है दाढ़ियाँ और यार सुन्नत रसूल है और हशर क्या हो रहा है पकड़ तो होगी ना फिर पूछा तो जाएगा ना हज़रत कि तूने क्या किया है अरे जी नहीं है वजन इसका कुछ भी वज़न नहीं है इसको रख लेना ही अच्छा है वो एक बुज़ुर्ग कहते हैं कि संगिया ए कख रख लें पूछा हज़रत क्यों जी तो वो बुज़ुर्ग कहने लगे कि संगी ए कख रख लें कल न तेरा भी कख रह जाएगा आज ये तीन के रख ले कल को तेरा भी कुछ रह जाएगा हजरत क्या करना है और मुझे समझ नहीं आती हजरत ये दाढ़ी कटवाते क्यों हैं वो यार हम हर रोज़ कटवाते हैं यह हर रोज़ आ जाती है ना वो मुड़ रही है ना हम मुड़ रहे हैं तो यार रब ताला ने जैसी इंसान की बनावट बनाई है क्या वो सही नहीं है रब ने औरत को जैसा बनाया उसको वैसा रहना चाहिए रब ताला ने मर्द को जैसा बनाया उसको वैसा रहना चाहिए रब ताला ने मर्द के चेहरे पर जीनत रखी है दाढ़ी तो दाढ़ी को रखो यार हर रोज़ कटवाते हो हफ्ते बाद फिर आ जाती है क्यों ज़रूरी है हिस्सा है। कितनी बार काटोगे एक दिन खुद कट जाओगे हजरत इसने नहीं हटना अगर वो नहीं हट रही तो तू हट जा वो आने से नहीं हट रही तो तू कटवाने से हट जा रख ले इसको कुछ नहीं होता कल को हो सकता है इन्हीं बालों की वजह से हमारी बख्शिश हो जाए